إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون معزز علماء کرام میرے محترم دینی بھائیو اور قابل احترام ماں اور بہنوں اللہ رب العالمین نے انسان کو دنیا میں بسایا ہے لیکن دنیا کی زندگی ہمیشہ کی زندگی نہیں بلکہ اس زندگی کو اللہ رب العالمین نے محدود رکھا ہے گنتی کے چار دن ہیں انسان کو دنیا میں رہنا ہے اس کے بعد موت آئے گی اور موت کے بعد آخرت کی زندگی ہے دنیا میں اللہ رب العالمین نے انسان کو صلاحیتیں دی ہیں دیکھنے کی صلاحیت سننے کی صلاحیت سوچنے کی صلاحیت اسی طرح سے اس کو عمل کرنے کی صلاحیت دی بولنے کی چلنے پھرنے کی کام کاج کرنے کی اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں اللہ رب العالمین نے بہت ساری ضرورت کی چیزیں پہلے سے بنا کے رکھی ہیں جس کی انسان کو ضرورت ہے انسان کے لیے کھانا ہے پینے کے لیے پانی ہے اور اس کے لباس کا انتظام یہاں پر ہے اس کے گھر کا انتظام یہاں پر ہے پھر انسان کی زینت کے لیے چیزیں ہیں سونا چاندی پھر انسان کو اللہ رب العالمین نے وہ ساری چیزیں دی ہیں جس کے ذریعے سے وہ اپنی زندگی کی سہولتیں پیدا کر سکیں بنا سکیں گاڑی موٹر اور اسی طرح سے ٹیکنالوجی کی بہت ساری چیزیں جو انسان کے کام کی ہیں یہ ساری چیزیں انسان کی زندگی کے مقصد کو پورا کرنے کے لیے اس کو ملی ہیں یہ خود مقصد نہیں ہے یہ خود مقصد نہیں ہے اس کی زندگی کا گول یہ نہیں ہے وہ زندگی کے مقصد کو پورا کرنے کے لیے ذریعہ ہیں یہ مینز ہیں اس کے لیے لیکن انسان کی غلطی یہ ہے کہ وہ مقصد تک پہنچانے والی گاڑی ہی کو مقصد اور منزل سمجھ لیتا ہے انسان کی ناکامی کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو چیز اس کو مقصد تک پہنچا سکتی ہے اسی چیز کو مقصد سمجھ لیتا ہے اور مقصد کو بھول جاتا ہے اور یہیں سے انسان کی ناکامی اور بربادی شروع ہوتی ہے کیونکہ زندگی کے جو محدود دن ہیں جو وقت اس کو ملا ہے زندگی کا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے ایک ایک کر کے دن زندگی کے ختم ہوتے جا رہے ہیں سانسیں اس کی ختم ہوتی جا رہی ہیں اور موت قریب آتی جا رہی ہے اور اس کے پاس مرنے کے بعد کی زندگی کی تیاری کا جو وقت ملا ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے اور کم ہوتا جا رہا ہے اگر اس نے تیاری نہیں کی مرنے کے بعد وہ ایسی زندگی میں ڈال دیا جائے گا جہاں کچھ کر نہیں سکتا ہے وہاں کوشش کا موقع نہیں رہے گا وہاں بس انسان کو جو کچھ دنیا میں کیا ہے اس کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا اگر یہاں اچھا جیا وہاں پر انعام ملے گا کامیابی ملے گی اور اگر یہاں پر برا جیا وہاں پر ناکامی اور وہاں پر ذلت اور مصیبت ہوگی لہٰذا انسان کو دنیا میں اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ دنیا کی زندگی امتحان کے لیے ہے اور جو کچھ اس کے اطراف میں ہیں یہ سب کا سب اس کے امتحان کے طور پر ہیں ہمیشہ باقی رہنے والا نہیں ہے نہ وہ خود باقی رہے گا نہ چیزیں باقی رہیں گی اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بہت سخت بات اس بارے میں کہی ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهُ دنیا کی زندگی کھیل تماشے سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يَتَّقُونَ اور آخرت کا گھر یعنی جنت ان لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہے برائیوں سے بچتے رہیں غلط کام کرنے سے بچتے رہیں ان کے لیے زیادہ بہتر ہے افلا تعقلون
तुम अकल से काम नहीं लेते। आप समझें, एक बच्चा है जो समंदर के किनारे पिकनिक पे गया, माँ बाप के साथ गया, और उसके पास वक्त है। उसने एक कासल बनाया। रेत में बच्चे आप देखें घर बनाते हैं, बड़ी मेहनत से, बहुत ही फोकस करके और काफ़ी वक्त देके उसने एक घर बनाया। उसमें खिड़कियाँ, दरवाज़े और बिल्कुल ख़ूबसूरत घर बनाया। वो ख़ुद उसमें सीरियस है और उसका दिल उसमें लगा हुआ है, उसकी कदर उसके दिल में है, और वो उसके लिए इतनी बड़ी चीज़ है कि वो किसी को हाथ लगाने नहीं देता। इसको टच मत करना, गिर जाएगा, टूट जाएगा, संभालता है। लेकिन अचानक समंदर की एक लहर आती है और उस पूरे घर को गिरा के चली जाती है। यही हाल इंसान की ज़िंदगी का है। अब वो बच्चा रो रहा है, मेरा घर टूट गया। माँ बाप बोलते, बेटा ये इतना बड़ा घर नहीं है, घर अपना वहाँ है, इसके लिए तू रो रहा है। वो कह रहा, नहीं, मुझको वापस चाहिए, मुझको ये वापस चाहिए, मेरे लिए अहम है। माँ बाप बोल रहे, ये छोटी चीज़ है, ये खेल है बस, हम लोग खेल के तौर पर बनाए थे घर। बोला, नहीं, मैंने बहुत सीरियसली बनाया था उसको। तूने बनाया था लेकिन वो खेल था, वो असल घर नहीं है, और वो बाकी रहने वाला घर नहीं था। एक मौज समंदर की आके उसने उसको पूरा ख़त्म कर दिया और वो चली गई और रेत की रेत रह गई। यही इंसान की ज़िंदगी का हाल है, यही इंसान की ज़िंदगी का हाल है। बड़ी मेहनतों से वो सब यहाँ पे जमा करता है, सोना, चांदी, पैसा, बैंक बैलेंस, अच्छे अच्छे कपड़े, अच्छे लिबास, अच्छा घर, मोटर गाड़ी, यहाँ की डिग्रियाँ, सब कुछ यहाँ पर जमा करता है। वो सीरियस है, ये उसका कासल है समंदर के किनारे। अभी वो मौजों को नहीं जानता है। एक मौज आती है मौत की, सब ख़त्म हो जाता है। इंसान की ज़िंदगी वो इसी में लगा रहा, इसी में लगा रहा, इसी को असल समझता रहा, लेकिन वो उसके नज़दीक कीमती था, लेकिन वो सीरियस नहीं था, वो खेल था, एक वो खेल था, वो घर कोई वाकई घर नहीं था, चाहे उसने उसको कितना ही दिल अपना और कितना ही वक्त अपना दिया हो, लेकिन वो बाकी रहने वाला नहीं था, उसको ख़त्म होना था, वो ख़त्म हो गया। अगर आखिरत से जोड़ के दुनिया की ज़िंदगी को देखा जाए, मरने के बाद की ज़िंदगी और इंसान की ज़िंदगी के रियल इश्यूज़, वाकई उसके जो प्रॉब्लम्स हैं, उनके साथ जोड़ के उसके खाने पीने और यहाँ के सारे मौज मस्ती को देखा जाए, उसकी यही हैसियत है, उसकी कोई कीमत नहीं है। चाहे इंसान उसको कितनी अहमियत क्यों न दे, लेकिन जब मरने के बाद की ज़िंदगी के साथ उसको जोड़ के हम देखें, खेल तमाशे से ज़्यादा कुछ नहीं, वो असल प्रॉब्लम कुछ और हमारा है, हम समझ रहे किसी और को प्रॉब्लम है। एक बच्चा खेल रहा है, घर के अंदर भी खेल रहा है, खिलौना टूट गया, रोता है, माँ बाप से जिद करता है, मुझको वापस चाहिए, मेरा खिलौना आपने पाँव देके तोड़ दिया उसको। माँ बाप को मालूम है, इसको अभी ज़िंदगी के प्रॉब्लम्स मालूम नहीं है। बाप को कैंसर है, माँ को बीपी है, माँ को शुगर है, और ज़िंदगी में हमारे खर्चे के मसाइल बने हुए हैं, और न जाने कितने मसाइल हमारे हैं। इसके एजुकेशन का मसला है, दवाओं का मसला है, घर के किराए का मसला है, लाइट के बिल का मसला है, जॉब नहीं है ठीक से बाप को, इसको वो इश्यूज़ मालूम नहीं है, इसके लिए उसके अपने इश्यूज़ इम्पॉर्टेंट हैं। उनके नज़दीक इसका ये खिलौना इतना इम्पॉर्टेंट नहीं होता है, इसलिए कि ज़िंदगी के इश्यूज़ उसके मसाइल और बहुत बड़े बड़े हैं, वो लेकिन उसी को बड़ा समझता है। उनकी निगाह में वो खेल से ज़्यादा कुछ भी नहीं, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। चाहे उस बच्चे के नज़दीक उसकी कितनी वैल्यू क्यों ना हो, वो असल ज़िंदगी का प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वही माँ बाप अपनी ज़िंदगी के प्रॉब्लम्स को बड़ा समझ लेते हैं और मरने के बाद के असल जो बड़े मसाइल हैं उनके बारे में लापरवाह हो जाते हैं। उनकी हालत भी उसी बच्चे की तरह होती है जो ज़िंदगी के बड़े प्रॉब्लम्स नहीं जानता है, बस वो अपनी खेल तमाशे को ही असल समझ लेता है और उसी के लिए ज़िद करता है, उसी के टूटने पर रोता है, उसी के खोने पर दुख उसको होता है। बच्ची की डॉल खो गई या उसकी गर्दन टूट गई या कुछ हो गया, फट गया, टूट गया, कपड़ा फट गया, रोना धोना शुरू हो जाता है। उसके लिए वही इम्पॉर्टेंट है, वो खेल उसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, माँ बाप के लिए नहीं। लेकिन माँ बाप भी तो किसी और खेल में है।
पैसा, जेवरात, मोटर गाड़ी, समाज की इज्जत, ओहदा और यहाँ के लोगों में मकाम, ये जो सारी चीज़ें हैं इसको वो लोग भी असल समझ लेते हैं। लेकिन जैसे ही मौत आती है, आदमी दुनिया से आखिरत में चला जाता है, तब जाके मालूम पड़ता है कि असल प्रॉब्लम ये नहीं था, इम्पॉर्टेंट इशू ज़िंदगी के वो नहीं थे जिसको मैं दुनिया में समझ रहा था। असल इशू ये था कि मैंने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी। असल काम ये नहीं था कि मैं अपने बाहर अच्छी अच्छी चीज़ें जमा कर लूँ। असल काम मेरा ये था कि मैं अपने अंदर को अच्छा बनाऊँ। मैं बाहर अच्छा बनाने में लगा रहा और अंदर को बिगाड़ा मैंने, अंदर पर ध्यान नहीं दिया। मैंने अपने बाहर अच्छे कपड़े, अच्छी गाड़ी, अच्छे जेवरात, अच्छी डिग्री, अच्छा घर, सब कुछ मैंने अपने बाहर की चीज़ों को बेहतरीन बनाने के लिए पूरी ज़िंदगी लगा दी, लेकिन मैंने अपने अंदर को अच्छा बनाने की फ़िक्र नहीं की है। हत्ता कि मैंने अपने जिस्म को भी अच्छा बनाया, एक्सरसाइज के ज़रिए से, डाइटिंग के ज़रिए से, और ब्यूटी पार्लर के ज़रिए से, और जेवरात के ज़रिए से मैं इन सब को बेहतर बनाने में लगा रहा। मैंने अपनी सूरत को बेहतर बनाया, मैंने अपनी सीरत को बेहतर नहीं बनाया। मैंने अपने जिस्म को बेहतर बनाया, मैं अपनी रूह को बना नहीं सका अच्छी। आखिरत में जाके मालूम पड़ता है कि ये अंदर से अच्छा नहीं था, इसका रैपर अच्छा था लेकिन अंदर जो कंटेंट है वो ख़राब था। असल ज़िंदगी इंसान के अंदर, उसने क्या बनाया, उसने अपने ईमान को कैसे बनाया, अपने कल्ब की इस्लाह कैसे की, अपने आमाल को कैसे बेहतर बनाया, असल ये करने का काम है। हम चीज़ों को बेहतर बनाने में लगे हुए हैं, ऐसी चीज़ों को जो छूटने वाली हैं, जो छूटने वाली हैं, या तो वो हमसे छूट जाएंगी या तो हम उनको छोड़ के चले जाएंगे। लेकिन जो हमारे साथ रहेगा, हमारी अपनी पर्सनैलिटी, और जिसका जवाब हमको देना है हमारे एक्शंस, हमारे आमाल, उसके बारे में हम सोचते हैं नहीं। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाता है वमल हयातु दुनिया इल्ला लाइबुन वलहु, दुनिया की ज़िंदगी खेल तमाशे से ज़्यादा कुछ नहीं है। लाइब जिस्म का खेल, खेल कूद दौड़ धूप, लहो दिल की एक्टिविटीज़, दिल के खेल, लाइबुन वलहु وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون, और आखिरत का घर यानी जन्नत बेहतर है उन लोगों के लिए जो अल्लाह ताला से डर के बुराइयों से बचने वाले लोग बन जाते हैं, परहेजगारी इख्तियार करते हैं, बुराइयों से अपने आप को दूर रखते हैं। अफला ताकिलून, तुम अकल से काम नहीं लेते, तुमको अकल है कि नहीं है? अकल का जिक्र यहाँ पर बताता है कि इंसान को वाकई सोचना चाहिए इसके ऊपर। कि एक आदमी इंडिया से सऊदी चला गया, अमेरिका चला गया, हांगकांग चला गया, किसी मुल्क में चला गया, वहाँ जाने के बाद अगर वो पूरी कमाई अपनी उसी मुल्क में रहकर अच्छे से अच्छा घर बनाए, अच्छे से अच्छी गाड़ी खरीदें, खाए पिए और सब कुछ मौज मस्ती करें, साथ वाले बोलते हैं अकल ख़राब हो गई है, बोले क्या हुआ बेटा, तू यहाँ हमेशा रहने वाला थोड़ी है, तू इंडिया जाने वाला है वापस, अपना मुल्क इंडिया है, तेरे बीवी बच्चे तेरा घर पूरा वहाँ इंडिया में है, तो तू सारा पैसा यहाँ खर्च कर रहा है, वहाँ के लिए क्या? अकलमंद आदमी उसको माना जाता है जो वहाँ पर किसी तरह से कच्चा पक्का खा ले, फटा पुराना पहन ले, नींद मिली नहीं मिली मेहनत करके कुछ कमाए और यहाँ भेजे, घर वालों को भेजे, फिर वहाँ से यहाँ आए, यहाँ एकदम अच्छा घर बना ले, अच्छा बिजनेस बना ले और यहाँ पे खुशहाल रहे बीवी बच्चों के साथ में। वहाँ रहने वाला आदमी सोचता मेरा घर ये नहीं है, मैं यहाँ कैसे भी गुजार लूँगा, असल मेरी ज़िंदगी इंडिया में जाने वाली है, असल मेरा घर वहाँ है यहाँ नहीं। तो ऐसे आदमी को जो वहाँ रह के दुबई में, सऊदी में, दूसरे मुल्कों में जाके अगर वो वहाँ ही सब कुछ पैसा खर्च कर दे और वहाँ की अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने में लग जाए, यहाँ कुछ ना भेजें, यहाँ की तैयारी ना करें, हम सब उसको बेवकूफ़ बोलते हैं। तो हम आखिरत में जाने वाले हैं कि नहीं है, कि यहीं रहना है हमको, यहाँ की इतनी ज़िंदगी है, चार दिन, वो चार दिन भी पक्के नहीं हैं आदमी, वो चार दिन भी पक्के नहीं हैं। यहाँ से बाहर निकला, हार्ट अटैक आया, मर गया, हो सकता है। यहाँ से गया बाइक पे, कार में गया, एक्सीडेंट हो गया, मर गया, हो सकता है।
कुछ भी हो सकता है, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, वो चार दिन भी यकीन ही नहीं है, उसके बाद क्या ख़त्म हो जाता, मिट्टी में डालने के बाद में मर जाता, ख़त्म, यानी अच्छा भी ख़त्म बुरा भी ख़त्म, कोई पूछने वाला नहीं। इंसान की फितरत तकाजा करती है कि नहीं, इंसाफ होना चाहिए, अच्छे को इनाम मिलना चाहिए, बुरे को सज़ा मिलनी चाहिए। अगर ये फितरत में इंसान की डिमांड नहीं होती, दुनिया में अदालत नहीं होती। इंसान की फितरत मानती है, चाहती है इंसाफ होना चाहिए, तो मरने के बाद की ज़िंदगी में वो कामिल इंसाफ होगा। जिसको यहाँ भी इंसाफ नहीं मिला, वहाँ मिलेगा उसको, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी दुनिया को बनाया, पूरी कायनात को बनाया, इंसाफ यहाँ पर हर जगह दिखाई देता है, बैलेंस दिखाई देता है, यहाँ इम्बैलेंस नहीं है, यहाँ पर बैलेंस है। तो दुनिया की ज़िंदगी वक्ती है, इसी में अपनी सारी सलाहियतें खर्च करके इसी दुनिया की ज़िंदगी को अपने लिए असल समझ लेना, इससे बड़ी नादानी नहीं है कोई। इसके बाद की ज़िंदगी असल है, उसकी तैयारी हमको करना चाहिए, उसकी तैयारी हमको करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन दाइक़तुल मौत, हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है, हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है, कोई नहीं जिसको मौत नहीं आएगी। जो अल्लाह को नहीं मानता और मरने के बाद की ज़िंदगी को भी नहीं मानता, वो मौत को मानता। मरना तो सभी को है, कोई नहीं बोलता मरना नहीं है। जो एथियस्ट होता है, नास्तिक होता है, वो भी मानता है कि मरने के बाद की ज़िंदगी, मरना तो है, चाहे वो मरने के बाद ज़िंदगी न माने, मौत को कोई इनकार उसका नहीं करता है। कुल्लु नफ्सिन दाइक़तुल मौत, गरीब हो, अमीर हो, पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ हो, अच्छा हो, बुरा हो, राजा हो या भिखारी हो, मौत आने वाली है। कुल्लु नफ्सिन दाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़ौन उजूरकुम यौमल क़ियामा, मरने के बाद सब ख़त्म नहीं, व इन्नमा तुवफ़ौन उजूरकुम यौमल क़ियामा, तुम्हारी जो भी कमाई है, तुम्हारी जो भी मेहनत दुनिया की है, तुमने जो कुछ दुनिया में किया, उसकी उजरत, उसकी तनख्वाह, उसका बदला तुमको मरने के बाद पूरा पूरा मिलने वाला है, तो भाग नहीं सकते उससे। ना अच्छों को महरूम किया जाएगा, न बुरे भाग पाएंगे, जो कुछ किया है उसको भुगतना है, अच्छा तो अच्छा या बुरा तो बुरा। व इन्नमा तुवफ़ौन उजूरकुम यौमल क़ियामा फ़मन ज़ुहज़िहा अनिल नारि व उदख़िला अल-जन्नत फ़क़द फ़ाज़, तो जो जन्नत में, जो जहन्नम से बचाया गया और जन्नत में दाखिल किया गया, वो कामयाब है। वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और दुनिया की ज़िंदगी धोखे की पूंजी से ज़्यादा कुछ नहीं है। दुनिया की ज़िंदगी क्या है, एक आदमी मिसाल के तौर पर ख़्वाब में देखता है, किसी ने उसको इतनी बड़ी सोने का जो है डल्ली दे दिया, उसको इतना बड़ा सोने का पत्थर दे दिया, उसको ले लिया, छोड़ रहा नहीं ख्वाब में। आँख जब खुलती है, बीवी उठा रही, चलिए जाना है आपको जॉब पे, और आँख जब खोलती है तो देखा मुट्ठी बंद, लेकिन खोलने के बाद मुट्ठी खोला तो देखा कुछ भी नहीं है। दुनिया की ज़िंदगी बस उसकी हैसियत ऐसी है, यहाँ जितना भी पकड़ के रख रहा है, ये मेरा, ये मेरा, ये कमा रहा, वो हासिल कर रहा, ये मेरा है। जैसी मौत आती है, उसके रिश्तेदार देखते हैं उसको, क्या जाता उसके साथ में, चेकबुक जाता, मोबाइल फ़ोन जाता उसका, जिसको छोड़ता नहीं कभी, मोबाइल फ़ोन, चेकबुक, उसका पैसा, बैंक बैलेंस, उसके जेवरात, सब कुछ उससे छीन लिया जाता है, उसके कपड़े भी उससे उतार कर उसको एक दूसरा लिबास पहनाया जाता है, यूनिफॉर्म, कफन पहना के उसको दफन कर दिया जाता है। जाओ, यहाँ से कुछ ले जा नहीं सकते, नॉट अलाउड। क्यों नहीं, वहाँ काम ही नहीं आता ये, वहाँ पैसा नहीं चलता, यहाँ पैसा चलता है। वहाँ क्या चलता है, वहाँ ईमान और अमल चलता है, यहाँ की करेंसी पैसा है, यहाँ वही चलता है, वहाँ की करेंसी पैसा नहीं है, वहाँ इज्जत यहाँ की डिग्री से नहीं मिलती है, वहाँ यहाँ के कनेक्शन काम नहीं आते, वहाँ क्या काम आता है, तुम कैसा जिए, तुम कैसा जिए, तुम अंदर से कैसे थे, बाहर तुमने क्या जमा किया वहाँ उसकी कोई वैल्यू नहीं, अंदर तुमने क्या जमा किया, तुम्हारा ईमान कैसा था, तुम्हारा अखलाक कैसा था, तुमने आमाल क्या क्या किए, तुमने कैसी ज़िंदगी गुजारी,
جیسی زندگی تم نے گزاری ویسی زندگی آخرت میں ملے گی، اچھی تو اچھی بری تو بری۔ وہاں کا قانون الگ ہے، یہاں کا قانون وہاں نہیں چلتا، یہاں کا قانون وہاں نہیں چلتا ہے۔ تو وہاں جب آنکھ کھلے گی دیکھے گا ہاتھ میں کچھ بھی نہیں، میں تو سب پکڑ کے بیٹھا تھا یہاں پہ، لیکن سب چھوٹ گیا، کہاں گیا سب کچھ؟ رشتہ دار قبرستان تک آتے ہیں، قبر میں دفن کر کے ہاتھ جھاڑتے دیکھتے پہلے کون جا رہا، ایک بھی ہمت کر لیتا عزت گئی تو گئی، کوئی بات نہیں پہلے میں جا رہا، جب وہ جاتا اس کے پیچھے ایک کے بعد ایک سب چلے جاتے ہیں، کوئی رکتا نہیں، بہت دیر تک رکنے والا بھی دیکھتا اس کو پیچھے سے آگے بولتے چلنا کب تک رکے گا، واپس تھوڑی آنے والے، وہ گئے، وہ چھوڑ کے چلے جاتے، یہ اپنی قبر میں پڑا رہے۔ اب تو اور تیری زندگی جو دنیا میں گزارا، اب تو اس سے نپٹ، تیرا سارا کمایا ہوا ہم انجوائے کریں گے، بیوی بچے رشتہ دار سب ان کو ملتا، اس کو کیا ملا؟ جوانی سے لے کے بڑھاپے تک محنت کرتے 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 کرتے، چھوٹی سی ٹپری تھی راستے پہ فٹ پاتھ پہ بیٹھتا تھا، پھر اس کے بعد چھوٹی سی ٹپری لیا، اس کے بعد چھوٹی دکان لیا، دکان سے بڑھتے بڑھتے شو روم کھولا، اس کے بعد مال لیا اس نے، سب حاصل کرنے کے بعد اتنا بڑا مال اس کا ہے اور قبر اتنی چھوٹی ہے۔ مال نہیں قبر، اتنا سب کچھ اچیو کرنے کے بعد ہاتھ میں کیا آیا، جگہ کیا ملی، گھر میں بھی نہیں رکھے گھر والے، نہیں نہیں ہم ہمارے گھر میں رکھیں گے، بہت محبت ہمارے لیے، اتنا قربانی دی، اتنا پیسہ ہم کو دیے، عیاشی کی زندگی ہم کو دیے، دیکھو اتنی موٹر کار، موٹر کار میں بھی نہیں، کندھے پہ جانا ہے لوگوں کے، وہی مسجد کا جنازہ، اور تم کو کوئی بہت بڑے پارک میں اور تمہارے گارڈن میں دفن نہیں ہونے والے، قبرستان جو عام مسلمانوں کا ہے، ہو سکتا ہے تمہارے سے پہلے اسی قبر میں کوئی فقیر بھی دفن ہوا ہو، جاؤ اس کے اندر، کپڑے بہت مہنگے مہنگے، اتنے کپڑے کے چننا مشکل ہو جاتا تھا پارٹی میں جانے کے لیے، نہیں سیدھا سادہ کفن لاؤ، اس کو لپیٹو، غسل دو، لپیٹو اس کو اور لے جا کے دفن کر دو، ختم، کچھ بھی نہیں اس کا، گاڑی کی چابی جیب میں تھی مرا جب، نکال لیتے وہ بھی، گھڑی نکال لیتے وہ بھی۔ دنیا چھوٹنے والی ہے، دنیا چھوٹنے والی، دنیا کی چیزیں چھوٹنے والی، جو چھوٹنے والا ہیں اس کے لیے کتنی محنت، پوری زندگی لگا دیا، اور جو چیز باقی رہنے والی ہے ایمان اور عمل، اس کے لیے کتنی محنت ہے۔ چھوٹنے والی کے لیے تو زندگی لگا دیا، اور جس کو تو ساتھ لے کے جانے والا ہے اس کے لیے تو نے وقت کیوں نہیں لگایا؟ بے وقوف آدمی ہے تو، نادان ہے تو، اسی لیے کہا کہ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیا کی زندگی متاع غرور یعنی دھوکے کی پونجی ہے، تو سمجھ رہا ہے سیف ہے سب کچھ میرے پاس ہے، چھوٹنے والا نہیں ہے، برابر میں سنبھال کے رکھا ہوں، نہیں، یہ تجھ کو چھوڑ کے چلا جائے گا، یا پھر تو اس کو چھوڑ کے چلا جائے گا، چھوٹنا تو ہے۔ دنیا کی حقیقت کیا ہے؟ دنیا کے بارے میں دو باتیں یاد رکھنا ضروری ہے، نمبر ایک، دنیا امتحان کے لیے ہے، دو، دنیا باقی رہنے والی نہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ سورہ کہف میں فرماتا ہے اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، ہم نے دنیا میں زمین پر جو کچھ بھی بنایا ہے، یہاں کے باغات، یہاں کی بلڈنگس، یہاں کی موٹر گاڑیاں، یہاں کے بڑے بڑے شو روم، یہاں کے ہر قسم کی زینت، یہاں کے اس کو ہم نے دنیا کے لیے زینت بنایا ہے، خوبصورتی ہے، دنیا خوبصورت دکھائی دیتی ہے، لیکن یہ خوبصورتی انجوائے کرنے کے لیے ہے، امتحان کے لیے ہے۔ کیا امتحان ہے ہمارا؟ دنیا میں کھو کے، چیزوں میں کھو کے اس دنیا کے مالک کو یاد رکھتے کہ بھولتے ہیں؟ دنیا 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 کی چیزوں، اللہ نے ان سب چیزوں کو خوبصورت بنایا ہے، ان میں رہ کے تم اللہ کو یاد رکھتے کہ نہیں رکھتے؟ اور دنیا تمہاری ضرورت ہے، ضرورت میں بزی ہو کے زندگی کے مقصد کو یاد رکھتے کہ نہیں رکھتے؟ کہ مرنے کے بعد بھی تو ایک زندگی ہے، اس کی تیاری کے لیے میں یہاں آیا ہوں، اس زندگی میں جب میں پہنچوں گا تو میں اچھا بن کے پہنچنا چاہیے، میں نے نیکیاں جمع کی ہوئی چاہیے، پیسے نہیں،
لیکن یہ پیسے جمع کرنے میں لگا اور نیکیوں کو پس پشت ڈال رہا ہے، زندگی ختم۔ انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا، ہم نے زمین پر جو کچھ بھی بنایا اس کو زمین کی زینت بنایا، خوبصورتی زمین کی ہے۔ کیوں؟ لنبلوہم ایہم احسن عملا، تاکہ ہم لوگوں کو آزمائیں، ان کا امتحان لیں کہ ان میں عمل کے اعتبار سے کون زیادہ اچھے ہیں۔ اچھا، معلوم ہے کہ اصل چیزیں نہیں ہیں، پراپرٹی نہیں ہیں، اصل چیز انسان کا عمل ہے۔ اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ ان میں عمل میں کون اچھا ہے، کہ دنیا کے عمل میں لگتا ہے یا آخرت کے عمل میں لگتا ہے، دنیا کے لیے بھاگ دوڑ ہی میں اپنی زندگی ختم کر دیتا ہے یا آخرت کی کامیابی کے لیے عمل کرنے میں اپنے وقت کو، اپنی صلاحیتوں کو لگاتا ہے، اپنے جسم کو کھپاتا ہے۔ اور آگے کیا فرمایا؟ وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا، اور ہم آخرت میں یعنی اس قیامت کے دن کیا کریں گے؟ جو کچھ ہم نے اس پر بنایا زمین پر، اس کو ہم کیا بنانے والے ہیں؟ بکھری ہوئی دھول بنا دینے والے ہیں، سب ختم ہونے والا، کھنڈر بننے والا یہ، بلکہ بکھری ہوئی دھول، اللہ تعالیٰ سب کو ڈھا کے ختم کر دے گا اور زمین بالکل فلیٹ ہو جائے گی، کوئی اونچائی زمین میں نہیں رہے گی، ساری بڑی بڑی بلڈنگیں، سارے بڑے بڑے مال، ساری بڑی بڑی گارڈنز اور سب کچھ، یہاں کی زینت سب ختم ہونے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے تو بتا بہت خوبصورت اور دنیا، ہم نے دنیا کو خوبصورت بنایا، کیوں؟ تمہارا امتحان لینے کے لیے۔ اٹریکٹیو نہیں ہوتی تو انسان اس کی طرف دوڑتا نہیں، لیکن یہ اس کو خوبصورت بنایا اور اس کو حکم دیا کہ تو اس میں رہ کر مجھ کو یاد رکھ اور دنیا میں رہ کے آخرت کی کوشش کر، یہ امتحان ہے اس کا، کہ تو چیزیں جمع کرنے میں لگتا ہے یا نیکیاں جمع کرنے میں لگتا ہے، تیرا امتحان ہے۔ اگر تیری نگاہ میں نیکی زیادہ اہم ہے، نیکی جمع کرے گا، اگر تیری نگاہ میں دنیا کی چیزیں اور یہاں کا مال و متاع، یہاں کا پیسہ یہ اہم ہے، تو اس کے پیچھے دوڑ کے نیکیاں برباد کرے گا۔ اسی لیے آج دیکھیں آپ، دکاندار ہو، بزنس مین ہو، نمازیں برباد کر رہا ہے پیسے کے لیے، کیونکہ تیری نگاہ میں پیسہ اصل ہے، نماز اصل نہیں ہے، تیری نگاہ میں مال اصل ہے، اعمال اصل نہیں ہے۔ امتحان تیرا یہ ہے کہ تیری نگاہ میں آخرت کی کرنسی زیادہ امپورٹنٹ ہے جہاں ہمیشہ رہنا ہے، یا دنیا کی کرنسی زیادہ امپورٹنٹ جہاں ٹیمپرری رہنا ہے، یہی عقل یہ چلانا ہے، دنیا میں تھوڑے دن رہنا ہے، یہاں کی کرنسی لگتی، اور آخرت میں کتنے دن رہنا ہے؟ ہمیشہ، وہاں کی کرنسی تیرے پاس ہے، یہاں کے سکسیس کے لیے جو چاہیے تو جمع کر رہا، اچھی بات ہے بھائی، کون منع کیا تیرے کو، جمع کر، لیکن وہاں جانا ہے کہ نہیں ہے؟ ہاں، کب جانا ہے؟ کبھی بھی جا سکتے، اچانک فرشتہ آئے گا، چلو کہاں؟ آخرت میں، وقت آ گیا تمہارا، نہیں تھوڑا اور مجھ کو یہاں پہ کوشش کرنا ہے، میرے کچھ اور ٹارگیٹ سے اچیو نہیں کیا میں نے ابھی تک کے اس کو، آپ اپنی مرضی سے آئے تھے؟ نہیں، اپنی مرضی سے جائیں گے بھی نہیں، آپ اللہ کے حکم سے آئے، اللہ کے حکم سے تم کو جانا ہے، تمہاری مرضی چلتی نہیں، ایک ہی چیز میں مرضی چلتی تمہاری، کیسا جینا، کتنا جینا تمہارے بس میں نہیں ہے، کیسا جینا تمہارے بس میں ہے، تم کیسا جیے یہاں پہ، بھلے چار دن ہو، پانچ دن ہو، مہینہ ہو، سال ہو، جتنا تم جیے یہاں پہ، جتنے سال دنیا میں جیے، کیسا جیے، کیا تم نے جمائے نہیں، اپنے آپ کو تم نے کیا بنائے، یہ اصل ہے، باہر کیا جمائے یہ اصل نہیں ہے۔ لیکن شیطان انسان کو ہی دھوکہ دیتا، میرے پاس یہ ہونا چاہیے، میرے پاس وہ ہونا چاہیے، میرے پاس یہ چیز ہونا چاہیے تو دنیا میں میرا سٹیٹس اونچا ہو جائے گا، ہوتا نہیں بھی ہوتا، آخرت میں یہاں سٹیٹس بنانے میں تھوڑی سی زندگی، اس کے بعد مرنا ہے، 40-50 سال آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، وہاں ہمیشہ رہنا ہے، ہمیشہ کے مقابلے میں 60 سال کیا، 1000 سال بھی کچھ نہیں ہے، وہاں ہمیشہ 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 رہنا ہے، کبھی موت نہیں آئے گی، وہاں کی تیاری تو نے کیا کی ہے؟ یہاں معلوم ہے موت آنے والی ہے، 60 سال 70 سال 80 سال 100 سال والا تو جیتا بھی نہیں یہاں پہ کوئی، 100 سال سے زیادہ تو نہیں رہنا ہے یہاں پہ،
100 साल की तैयारी है और वहाँ हमेशा रहना है, उसकी तैयारी नहीं, तो करना क्या तू यहाँ पे? वहाँ जाके करूँगा, नादान वहाँ नहीं कर सकते तैयारी, यहीं रह के करना है जो भी करना है, वहाँ बदला है, यहाँ कोशिश है, यहीं रह के वहाँ की कोशिश तुझको करना है। एक एक करके दिन जा रहा है, एक एक करके साल निकल जा रहा है और तू वहाँ की कोशिश नहीं कर रहा है तो दुनिया की चीज़ों में लगा हुआ है। दुनिया असल नहीं है, आखिरत असल है। दुनिया असल नहीं है, आखिरत असल है। दुनिया फना होने वाली है, ख़त्म होने वाली है, आखिरत बाकी रहने वाली है। दुनिया में माल काम आता है, आखिरत में आमाल काम आएंगे। दुनिया में हमेशा नहीं रहना है, आखिरत में हमेशा रहना है। क्या तैयारी किया उसकी? आदमी को सोचना है, हर आदमी को इसका फैसला करना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में फरमाता है, इन्नमा मथलुल हयाति दुनिया कमा इन अनज़लनाहु मिनस्समा। दुनिया का हाल ऐसा है, दुनिया की मिसाल ऐसी है जैसे हमने आसमान से पानी बरसाया। फ़ख्तलत बिही नबातुल अर्दी मिम्मा याकुलुन नास वल अनाम। तो जब पानी ज़मीन पे बरसा, यहाँ से अनाज उगा, फल उगे, जानवरों के लिए घास उगी, इंसान और चौपाए जो खाते हैं वो सारा उसमें से, ज़मीन में से। हत्ता इदा अखदतिल अर्दु ज़ुख़रफ़हा वज़य्यनत, और जब ज़मीन में सब हरियाली हरियाली हरा भरा हो गया, फल उगे, अनाज उगा और हरियाली उगी, जानवरों के लिए भी, इंसानों के लिए भी, और ज़मीन एकदम खूबसूरत और पूरी मुज़य्यन हो गई खेती बाड़ी से, फलों से और घास से, एकदम हरियाली आ गई, दिल को लुभाने वाला मंज़र दिखाई देने लगा, कैसा माहौल हो गया एकदम। अल्लाह फरमाता है जब पूरी तरह से ज़मीन मुज़य्यन हो गई, वज़य्यनत वज़न अहलुहा अन्नहुम क़ादिरून अलैहा, और ज़मीन के जो मालिक थे, खेती बाड़ी वाले, गार्डन वाले, उन्हें ऐसा लगा कि अब तो हमारी फसल पूरी पक्की हो गई, अब बस फसल काटने की देर है, फल तोड़ने की देर है, सब कुछ हमारे कंट्रोल में है, वी आर इन कंट्रोल, हम कंट्रोल में हैं, बस एकदम सब कुछ हमारा ही हो गया। देखो कैसे खूबसूरत फल लगे हुए हैं पेड़ों पर, कैसी हरियाली है और कैसी पैदावार हमारी है, सब कुछ हमारे कंट्रोल में है। वज़न अहलुहा अन्नहुम क़ादिरून अलैहा अताहा अम्रुना लैलन औ नहारन, अचानक हमारी तरफ से अज़ाब आ गया, रात में या दिन में, हाँ पूरे खेत में आग लग गई, पूरी बारिश से सारे पेड़ बर्बाद हो गए। आप देखिए कोकण में सैकड़ों पेड़, बाज़ लोगों के आम के बागात थे, ऐसी आंधी और ऐसी हवा आई कि वो सारे बागात क्या हो गई, सारे पेड़ उखड़ गए, सब तबाह। कितने इलाके ऐसे हैं आप देखिए, पैदावार अच्छी खासी फसलें हैं, लंबे दूर दूर तक खेत हैं, ऑस्ट्रेलिया देखिए, ऐसी आग के सब ख़त्म। हमारा हुक्म आया, रात में आया या दिन में आया, वो सारी फसल, वो सारे खेत, वो सारे बागात, वो सब कुछ क्या हो गया, तबाह हो गया, रातों रात दिन के दिन में तबाह हो गया। फजअलनाहा हसीदन कअल्लम तग्न बिलअम्स, सब का सब हमने क्या कर दिया, काट के एकदम ख़त्म, पूरी ज़मीन एकदम क्या हो गई, फसलें सब ख़त्म हो गई, ऐसे जैसे कल था ही नहीं कुछ यहाँ पर, जैसे कल कुछ था ही नहीं यहाँ पर। कदालिक नुफस्सिलुल आयाति लिकौमि यतफक्करून, हम बस ऐसी मिसालें बयान करते हैं, ऐसी अपनी आयात को वाज़े करते हैं ताकि लोग गौर करें। हम अपनी आँखों से देखते हैं दुनिया में, कितने मुल्कों में, कितने इलाकों में सब कुछ ठीक ठाक होता है, अचानक सैलाब आता है, अचानक आंधी तूफान आता है, अचानक जलजला आता है, अचानक आग लग जाती है और लोगों की ज़िंदगियां ख़त्म हो जाती हैं, प्रॉपर्टीज जल के राख हो जाती हैं, बड़ी बड़ी कंपनी के मालिक होते हैं, सब जल के ख़त्म हो जाता है। कल करोड़पति था, आज रास्ते पे आदमी आ जाता है। ये ऐसी ज़िंदगी है, ये ऐसी दुनिया है, यहाँ की चीज़ों का ये हाल है, आज है कल नहीं है।
आज है कल नहीं है, उसके ऊपर हम फख्र कर रहे हैं, उसको जमा करने में हम लोग लगे हुए हैं, उसके पीछे अपनी इतनी आला सलाहियतें जो अल्लाह ने हमको दी उसके ऊपर खर्च करने में लगे हुए हैं, इन चीज़ों को जमा करने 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 में हम लग रहे हैं। सारा जमा करने के बाद हम लोगों को फरिश्ते जमा कर लेते हैं, हमने सब कुछ जमा कर लिया, लेकिन हम जमा हो जाते ना, फरिश्ता हमको दुनिया से उठा के ले जाता, सब ख़त्म। इतनी गैर यकीनी दुनिया के लिए अपनी सारी सलाहें हम लगा रहे, हमसे ज़्यादा नादान और कौन होगा। जहाँ रहना नहीं है वहाँ के लिए सब कुछ अपना निछावर कर देते हैं, और उस अल्लाह के लिए क्या, उस आखिरत के लिए क्या जहाँ हमेशा रहना है, उस अल्लाह के लिए हम क्या करते हैं जो सारी चीज़ों का मालिक है, दुनिया का भी और आखिरत का भी है, जो दे तो कोई रोक नहीं सकता है और जो रोक ले तो कोई दे नहीं सकता है, उस अल्लाह के लिए हमारी ज़िंदगी का कितना हिस्सा है, उस अल्लाह के लिए हमारी ज़िंदगी का कितना हिस्सा है, हमको ख़ुद अपने हाल पर गौर करना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, मुस्तौरिद रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه هذه في اليم فلينظر بما ترجع। आपने फरमाया अल्लाह की कसम दुनिया की मिसाल आखिरत के मुकाबले में ऐसी है जैसे तुम में से कोई आदमी अपनी उंगली बस समंदर में डुबोए और उंगली निकालें, उस उंगली पे कितना पानी आता, फलियंदुर बिमा यर्ज, देखे कि उसकी उंगली पानी में समंदर में डुबोने के बाद कितने पानी के साथ बाहर आई। इतनी दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल है, दुनिया की हयात या दुनिया की चीज़ें आखिरत के मुकाबले में ऐसी है जैसे समंदर में उंगली डुबो के निकाले तो हाथ को कितना पानी लगता है, क्या है हैसियत उस पानी की, और उस समंदर कितना बड़ा है, वो ज़िंदगी कितनी बड़ी है, और उसकी आखिरत की नेमतें कितनी ज़्यादा हैं, दुनिया की कितनी कम है उसके मुकाबले में, हकीर है, कुछ हैसियत उसकी नहीं है। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो आखिरत के मुकाबले में दुनिया इतनी हकीर और इतनी कम है, आखिरत इतनी ज़्यादा है। इसी तरह से आप देखें जाबिर इब्न अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं दुनिया की हैसियत क्या है, आप फरमाते हैं कि अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्र बिस्सूक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाज़ार से गुजरे, दाखिलम मिन बाद अलआलिया, आलिया से मदीना में ऊंची ज़मीन है, वहाँ से आप मदीना में दाखिल हुए और आप बाज़ार से गुजरे, वन्नासु कनफतहु, और आपके आस पास दाएँ बाएँ लोग भी साथ चल रहे थे, फमर्र बिजदिन असक्का मय्यतिन, तो रास्ते में आपने देखा एक बकरी मुर्दार पड़ी हुई है, छोटे छोटे कान वाली है, छोटे कान वाली बकरी मुर्दार पड़ी हुई है, फतना वाला हो फ़ाख़ भी उदुनी ही, आपने उस बकरी को उठाया, कान पकड़ के आपने उठाया, इस तरह से मरी हुई बकरी उसको उठाया, सुमकाल अयुकुम युहिब्बु अन्नहादा लहू बिदिरहम, तुम में से कौन ये बात पसंद करेगा कि एक दिरहम में उसको ये मिल जाए, फ़कालु मा नुहिब्बु अन्नहु लना बिशै वमा नस्नउ बिही, साहबा ने कहा कुछ भी दे के ये लेंगे नहीं, हम इसको लेके करेंगे क्या, हमें से कोई पसंद नहीं करेगा कि थोड़ा सा कुछ खर्च करके ये बकरी उसको मिले, मरी हुई बकरी, और वो लेके करेगा क्या। और कहा अतुहिब्बुना अन्नहु लकुम, कहा ऐसे ही किसी को मिल जाए तो ठीक है, एक दिरहम भी नहीं, दिरहम से भी कम, फ्री मुफ्त में अगर ये बकरी किसी को मिल जाए तो लोगे, अतुहिब्बुना अन्नहु लकुम, कालू ला, साहब ने कहा नहीं हमको नहीं चाहिए, काला दाली का सलाफ लहू सलाफन, तीन बार आपने पूछा चाहिए, तुमको चाहिए, चाहिए मुफ्त में चाहिए, लोगों ने क्या कहा, कालू वल्लाही लौ काना हय्यन काना अय्बन फी, कहा अल्लाह के रसूल अल्लाह की कसम अगर ये जिंदा भी होती ना बकरी ऐबदार थी, छोटे कान वाली है, लिअन्नहु असक फकैफ वहुवा मय्यित, अब तो मरी हुई है, अब लेके कौन क्या करेगा उसको, जिंदा भी थी तो ऐबदार थी, कोई ख़रीदता नहीं इसको, अब तो ये क्या है, मुर्दार है, मरी हुई है, अब क्या कीमत को इसके लगा सकता है, फ़काल फवल्लाही लद्दुनिया अहवनु अलल्लाही मिन हादा अलैकुम, का अल्लाह की कसम, कसम खा के कहा कि अल्लाह के नज़दीक ये बकरी
इससे भी ज़्यादा कम कीमत है जितनी तुम्हारी निगाह में दुनिया अल्लाह के नज़दीक इस बकरी से भी ज़्यादा कम कीमत है जितनी इस बकरी की कीमत तुम्हारी निगाह में है। जितना हकीर तुम इस बकरी को समझ रहे हो इस वक्त में, इससे भी ज़्यादा हकीर ये सारी दुनिया की ज़ैब ज़ीनत अल्लाह के नज़दीक है। कोई वैल्यू नहीं अल्लाह के पास इसकी। जो फना होने वाला है उसकी क्या कीमत, जो ख़त्म होने वाली चीज़ है उसकी क्या कीमत, इसकी कोई कीमत अल्लाह के पास नहीं है। आखिरत इतनी ज़बरदस्त है, जन्नत इतनी आला है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है अल्लाह के नज़दीक। इसकी इतनी भी कीमत नहीं जितनी तुम्हारे नज़दीक इस मरी हुई कम छोटे कानों वाली बकरी की कीमत है। मुर्दार पड़ी हुई बकरी की कीमत अल्लाह के नज़दीक दुनिया की उतनी कीमत भी नहीं है। तो जिसको अल्लाह बेकीमत जानता हो उसको हम कीमती समझ लें और अल्लाह को खुश करेंगे हम। जिसकी अल्लाह के नज़दीक कोई वैल्यू ना हो और हम अपने दिल के जज्बात, अपनी रात दिन की फिक्रें और दिन भर की कोशिशें पूरी उसके लिए लगा दें और अल्लाह को भूल जाएं, अल्लाह ताला के नज़दीक हमारी कीमत होगी? बेकीमत के पीछे दौड़ने वाला बेकीमत, बेकीमत के पीछे दौड़ने वाला खुद भी अपने आप को बेकीमत बना लेता है। हमारी मिसाल उस इंसान की तरह है जो कटी हुई पतंग को पकड़ने में दौड़ रहा है और दौड़ते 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 छत पर से गिर के मर गया। ऐसी चीज़ जिसकी कोई ख़ास वैल्यू नहीं थी उसके लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर दी तूने, अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर दी है। ऐसे आदमी को कोई अक्लमंद कहेगा? हमारी मिसाल वैसी है, जबकि आखिरत हमारे लिए पूरी मौजूद है, उसके लिए हम कुछ करके अपना मकाम वहाँ बना सकते हैं, अल्लाह के पास अपना मकाम बना सकते हैं, आखिरत की ज़िंदगी में इससे बेहतर नेमतें हासिल कर सकते हैं, लेकिन हम अपनी पूरी ज़िंदगी को किस पे खर्च कर देते हैं? दुनिया पर, जो कि ख़त्म होने वाली है। हम अपने बाहर चीज़ें जमा करने में लगते हैं और जैसे ही सब जमा लेते हम लोग, फरिश्ता इनके बीच में से हमको उठा के ले जाता। कितनी अफसोस की चीज़ है, सोचिए, यहाँ मेरा घर, ये पैसा, ये सब कुछ, मेरे ज़ेवरात सब मेरे अतराफ जमा, ये मेरा, और इनके बीच में से फरिश्ता हमको निकाल के ले जाता, क्या फ़ायदा, क्या फ़ायदा इस सारी कोशिश का कि इसका एंड क्या है, इसका माल क्या है, इसका अंजाम क्या है? इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना है। और मामला अगर इतना ही होता तब भी इतना सीरियस मामला नहीं था कि दुनिया को छोड़ना है। ये जो ज़िंदगी गुजारी तूने 50-60 साल जितनी भी मिली, इसका पूरा हिसाब आखिरत में देना है। क्या किया तू दुनिया में, इतना टाइम मिला तुझको, रात दिन रात दिन रात दिन, हफ्ते हफ्ते हफ्ते, महीने महीने महीने, साल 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 गुजर गए, इतना टाइम तेरे पास था, क्या किया तू इसमें? किस चीज़ को तूने सबसे ज़्यादा वैल्यू दिया अपनी ज़िंदगी में? पैसे को, घर को, गाड़ी को, सोने चांदी को, और अल्लाह को? क्या क्या तेरी ज़िंदगी में अल्लाह का मकाम था? इन सारी चीज़ों का मकाम था, अल्लाह का मकाम क्या था तेरे दिल में, तेरी ज़िंदगी में? आखिरत की क्या अहमियत थी तेरी ज़िंदगी में? दुनिया की तो बहुत अहमियत थी, आखिरत के लिए क्या किया तू? अल्लाह के लिए तू क्या, किसके लिए जिया तू? अल्लाह के लिए जिया या चीज़ों के लिए जिया? तो तूने उसी को अपना रब बनाया था, तेरी पूरी ज़िंदगी की सारी फिक्रें और कोशिशें उसी के लिए, तूने तो रब का मकाम दे दिया उसको, ये तो अल्लाह के लिए होना चाहिए था। قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين, नबी से अल्लाह कह रहा, कहो ऐ नबी आप बोलो, क्या क्या बोलना? قل ان صلاتي, मेरी नमाज, ونسكي, मेरी कुर्बानी, और मेरा जीना और मेरा मरना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। मेरा जीना और मरना किसके लिए है? अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। तो किसके लिए जी रहा? एम्बिशन मेरा है, मुझको ये बनना है, मुझको ये कमाना है, इतने साल में ये करना है, मेरा ये टारगेट है, अच्छी बात है, लेकिन अल्लाह को भुला के, आखिरत को बर्बाद करके, आमाल को ख़राब करके, अपने बातिन को बिगाड़ के, अपनी ज़िंदगी को तबाह करके, तो ये पाना चाहता है जिसको छोड़ना है तुझको? पागल आदमी है तू, तुझसे ज़्यादा दीवाना कोई नहीं है। चाहे दुनिया की सारी बड़ी से बड़ी यूनिवर्सिटी तुझको सबसे अकलमंदी का तमगा दे दे,
اللہ کی میزان میں تو کچھ نہیں ہے، اللہ کے نزدیک تو بیوقوف ہے، جاہل ہے، اصل کامیابی آخرت کی ہے، دنیا کی نہیں ہے، دنیا ختم ہونے والی ہے، یہ ختم ہونے والی ہے اور کم قیمت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور دنیا کا مسئلہ کیا ہے، باتیں بہت ہیں، میں وقت میرا ختم ہو گیا ہے، کچھ باتیں اتنی کافی سمجھتے ہیں، ورنہ دنیا کی برائی کرتے بیٹھیں گے بہت وقت اس کے لیے لگے گا۔ کم سے کم ہر ایک کو اتنا تو معلوم ہے کہ چھوڑ کے جانا ہے، یہی اس کی برائی کافی ہے۔ لیکن دوسری برائی اس کی یہ ہے کہ اگر حاصل کر بھی لے دنیا انسان، تب بھی دل بھرتا نہیں، بھرتا نہیں، بھرتا۔ آپ بتائیے، جس چیز سے دل نہ بھرے وہ چیز کیسے انسان کو سکون دے سکتی ہے؟ کتنا بھی کما تو دل بھرنے والا نہیں۔ 1 کروڑ چاہیے ٹارگیٹ ہے میرا، کرنے کے بعد بولتا 2 کروڑ چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لو ان لابن آدم وادیا من ذهب احب ان یکون له وادیان، ابن آدم کو اگر سونے کی ایک وادی، وادی کس کو کہتے ہیں، پہاڑ، پہاڑ اس کے بیچ کا حصہ، وہ بھر کے، کپ نہیں، برتن نہیں، اتنا بڑا برتن، کیا ادھر بھی پہاڑ ادھر بھی پہاڑ، اتنا بڑا کپ مل رہا اس کو، اس کے اندر پورا سونے سے بھر دیا جائے، ایک وادی بھر کے اگر اس کو سونا ملے، احب ان یکون لہ وادیان، اس کے دل میں تمنا پیدا ہوتی، 2 وادی ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا نا، 1 گھنٹہ ملنے کے بعد کیا بولتا، 2 گھنٹے ہیں، ہاں 1 فارم ہاؤس ہونے کے بعد 2۔ آدمی کبھی اس کا سیر نہیں ہوتا دل، ولن یملأه ولن یملأ فاه الا التراب۔ آپ نے فرمایا ابن آدم کے پاس اگر 1 وادی بھر کے سونا ہو، وہ دوسری وادی کی تمنا کرتا ہے، لیکن اس کا منہ قبر کی مٹی کے سوا کچھ بھرنے والا نہیں، اس کا دل بھرتا نہیں، یہاں تک کہ اس کے منہ میں مٹی پڑ جاتی، منہ بھر جاتا مٹی سے۔ اور وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَن تَابَ، اور اللہ اس کی توبہ قبول کرتا ہے جو توبہ کرے، یعنی اگر کسی کا یہ حال ہے تو اس کو توبہ کرنا چاہیے، دنیا کام آنے والی نہیں، سونا چاندی کام آنے والا نہیں، توبہ کر اپنی غفلت، اپنے گناہ، اور دنیا پانے کے لیے جو غلط کیا تو نے، اللہ سے توبہ کر، اللہ تعالیٰ تیری توبہ قبول کرے گا۔ وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَن تَابَ، اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کرتا ہے جو توبہ کرتا ہے، ورنہ تیرا منہ کیا بھرے گا، قبر کی مٹی بھرنے والی ہے، مر کے مٹی میں جانے والا ہے۔ آدمی کیا کرتا ہے کہ میرا یہ گول ہے، مجھ کو ملنا چاہیے، ہر آدمی کیا سوچتا، میرے پاس کیا نہیں ہے، میرے پاس یہ نہیں ہے، میرے پاس وہ نہیں ہے، یہ ہوتا تو میں خوش رہتا، ٹھیک، کیا ہے نہیں دیکھتا ہوں، میرے پاس یہ ہے یہ ہے یہ ہے، یہ دیکھ کے خوش ہونے کی بجائے کیا کرتا، پر کیا نہیں ہے اپنے پاس۔ تو آدمی جب وہ پا لیتا تو پھر واپس دیکھتا کیا نہیں ہے میرے پاس، تو آج تو یہ سوچ رہا ہے کہ تیرے پاس کیا نہیں ہے، وہ مل جاتا تو تو خوش رہتا، لیکن آج جو تیرے پاس ہیں اس میں خوش ہیں کیا تو؟ تو کل کو جب وہ مل جائے گا تجھ کو، پھر وہی حال ہونے والا ہے جو آج ہے تیرے پاس، کل کچھ اور تیرے پاس نہیں ہوگا، اس کو سوچ کے تو آج سوچے گا کہ کاش کہ میرے پاس یہ ہوتا، تو اس اعتبار سے تو کبھی خوش رہ سکتا نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ تیری نگاہ اس پر ہے جو تیرے پاس نہیں ہے، تیری کاش نگاہ اس پر ہوتی جو تیرے پاس ہے۔ آدمی کبھی بھی اس کو انجوائے نہیں کرتا جو اس کے پاس ہے، کیا نہیں ہے پہ اس کی ہمیشہ نگاہ ٹکی رہتی، اس لیے فقیر کا فقیر رہتا اور مر جاتا آدمی، فقیری مرتا ہو، فقیری کم پانے میں نہیں ہوتی ہے، میرے پاس کم ہے کا احساس ہونے میں ہوتی ہے، فقیر آدمی دل میں رہتا، میرے پاس یہ نہیں، میرے پاس وہ نہیں، میرے پاس وہ نہیں، یہ فقیر ہے، وہ فقیر نہیں ہے جو بول رہا کچھ نہیں رہا تو چلتا، یہ ہے نا میرے پاس بہت ہے، اللہ کا دیا بہت میرے پاس، یہ فقیر نہیں ہے۔ فقیر وہ ہے جس کے اندر، دل کے اندر محرومی کا احساس ہے۔ لہذا دنیا پا کے بھی کبھی دل بھرتا نہیں، انسان کے دل کو سکون کس سے ملتا؟ اللہ کی یاد سے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ دل کو سکون ملتا چیزوں سے نہیں، دل کو سکون ملتا
चीज़ें पा के नहीं मिलता सुकून, अल्लाह को पा के सुकून मिलता है। सुकून उसी को मिलता है जिसने अल्लाह को पाया। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, खबरदार अल्लाह की याद ही से दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। लिहाजा हम चीज़ों के पीछे पागल की तरह न दौड़ें, जितनी ज़रूरत है उतना हम हासिल करें, जमाएं भी भाई, सोना भी खरीदो, चांदी भी खरीदो, घर भी बनाओ, मकसद मत बनाओ उसको, मकसद उसको मत बनाओ, मकसद हमारा अल्लाह है। वअन्ना इला रब्बिकल मुंतहा, पलट के अल्लाह के पास जाना है, वअन्ना इलैही राजिऊन, अल्लाह के पास ही लौट के जाना है। तो जिसके पास लौट के जाना है उसको मकसूद बनाओ कि जब उससे मुलाकात हो तो निगाहें शर्मिंदगी से झुके नहीं, बल्कि शौक से उसको देखने वाली हो। समझ रहे मेरी बात? ऐसा जिए आदमी कि कल को अल्लाह से मुलाकात हो तो शर्मिंदगी के साथ में इंसान की जिल्लत से अपने गुनाहों की वजह से निगाहें झुके नहीं, बल्कि उसकी ज़िंदगी इतनी अच्छी हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की महब्बत और उसके शौक़ में उसकी निगाहें उठ के अल्लाह को देखने वाली बने। वजूह यौम इदिन नाज़िरा, वजूह यौम इदिन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा, उस दिन कुछ चेहरे हशाश बशाश खुश होंगे, अपने रब की तरफ देख रहे होंगे। कल को हमारा हाल ये हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि हमको दुनिया के लिए जीने की बजाय मकसद के लिए जीने वाला बनाएं, और मखलूक के पीछे अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने की बजाय खालिक के लिए अपनी ज़िंदगी को वक्फ करने की तौफीक अदा फरमाएं। अल्लाह ताला हम सबको आखिरत की फ़िक्र करने वाला और अल्लाह को राज़ी करके दुनिया से जाने वाला बनाएं। अकूल हादा वास्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम।